अब आपको रिप को एडजस्टमेंट करना है। इसके लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, अपने हाथ को एक अप डायरेक्शन में, एक डाउन डायरेक्शन में, इसको रख के आपको सिर्फ घुमाना है। 1 2 3 4, बस घुमाना है। जब आप घुमाएंगे बोन अपनी तरफ से सेट होते जाएगा। देखिए ये रखा हमने हाथ, बॉडी का वेट डाला, 1 2 3 4, फिर दूसरे हाथ से 5 6 7 8। इसमें क्या किया, फोर्स नीचे की तरफ हमने घुमाया, ठीक है। फिर हमने हाथ चेंज किया, फोर्स ऊपर की तरफ, एक क्लॉकवाइज एक एंटी क्लॉकवाइज, दूसरे हाथ में। रिप पूरी तरह बैठ जाओ। जिसको भी रिप का प्रॉब्लम था ना, हाँ, अभी आप आना इसके बाद। थोड़ा मेरी तरफ आएंगे। पेशेंट जी जितना दूर रहेंगे उतना कमर में तकलीफ आपको आएगी, और जितना पेशेंट के नजदीक रहेंगे उतना कम तकलीफ आपकी कमर में आएगी। ठीक है, ठीक है। ब्रीथ इन, ब्रीथ आउट, ब्रीथ इन, ब्रीथ आउट, ब्रीथ इन, ब्रीथ आउट। ठीक है, 1 ब्रीथ इन, ब्रीथ आउट, ब्रीथ इन, ब्रीथ आउट, ब्रीथ इन, ब्रीथ आउट, ब्रीथ इन, ब्रीथ आउट। ठीक है, अब एंटी क्लॉक, ब्रीथ इन, ब्रीथ आउट, ब्रीथ इन, ब्रीथ आउट, ब्रीथ इन, ब्रीथ आउट, ब्रीथ इन, ब्रीथ आउट, ब्रीथ इन, आउट, ब्रीथ इन, ब्रीथ आउट। सर ये सिर्फ थोरेसिक तक ही देना है?